जिंदगी में जो कुछ भी होता है अच्छे के लिए होता है। बुरा वक्त इसलिए आता है ताकि हम अच्छे वक्त की कीमत जान सके, और लोग इसलिए बदल जाते हैं ताकि हम उनके असली चेहरे पहचान सकें कि वो क्या थे और हम क्या समझ रहे थे। जिंदगी में सब कुछ दोबारा मिल सकता है, पर खोया हुआ इंसान और खोया हुआ भरोसा कभी नहीं मिल सकता। जब आपको बार बार किसी की जिंदगी में अपनी अहमियत बतानी पड़े तो समझ लें कि अब उनकी जिंदगी में आपकी कोई अहमियत नहीं है। बहुत अच्छे होकर भी हम हर किसी के लिए अच्छे नहीं हो सकते। कहीं हमें बुरे बना दिए जाते हैं तो कहीं बुरे साबित कर दिए जाते हैं। जिंदगी में जो कुछ भी होता है अच्छे के लिए होता है। बुरा वक्त इसलिए आता है ताकि हम अच्छे वक्त की कीमत जान सके, और लोग इसलिए बदल जाते हैं ताकि हम उनके असली चेहरे पहचान सकें।